तो दोस्तों जब मैं इस बाइक को स्टार्ट करता हूं तो इंजन से गड़गड़ाहट जैसे आवाज़ आती है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। तो चलिए सुनते हैं कि आवाज़ क्या चीज़ का है। तो सबसे पहले तो हम मैग्नेट के साइड को खोलते हैं, क्योंकि हमें तो लग रहा है कि मैग्नेट के साइड में ही कुछ प्रॉब्लम है और इन्हीं के साइड से ही आवाज़ आ रही है। तो इस कवर को, मैग्नेट के कवर को खोलने के लिए सीधा आपको एक 8 नंबर का टी लेना है और 10 नंबर का टी, दोनों टी रेंज से ही आप इस दोनों कवर को खोल सकते हैं। इस कवर को खोलने के लिए आपको इंजन ऑयल चलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये चीज़ें सूखा होता है, ये सूखा चलता है, यहाँ पर इंजन ऑयल नहीं चलती है। तो ये है मैग्नेट का आर्मेचर कोयल, पूरा का आर्मेचर कोयल है ये दोस्तों। और हम आगे आपको दिखाते हैं कि क्या मैग्नेट में कोई कमी है या नहीं, बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ कि इसका जो मैग्नेट है, मैग्नेट लूज़ है। और मैग्नेट लूज होने का कारण क्या है दोस्तों, वो चीज़ें तो अभी हम नहीं बता पाएंगे, हम खोलने के बाद ही देखेंगे आखिर वजह क्या है। क्योंकि ये जो देख पा रहे हैं मैग्नेट लूज़ है अभी, ठीक है। तो इनकी वजह से ही इंजन गड़गड़ाहट जैसे आवाज़ कर रही है। और आगे हम खोल के देखते हैं। तो भाई देखिए, मैंने मैग्नेट को बाहर निकाला और मैग्नेट को बाहर निकालने के लिए आपको 14 नंबर गोटी हैंडल की ज़रूरत पड़ेगी और एक मैग्नेट पुलर की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कि इस मैग्नेट की वजह से ये क्रैंक का जो चाबी का घाट होता है, ये चीज़ें टूट गई है। इतना ज़्यादा मैग्नेट वाइब्रेट कर रही थी, इतना ज़्यादा हिल रहा था यहाँ से कि इसके वजह से चाबी की लॉक यहाँ से क्रैक हो गई, यानी सॉरी मतलब क्रैंक की जो लॉक का जो घाटें होती है वो क्रैक हो गई और यहाँ से प्रॉब्लम कर रही है। हो सकता है कि मैग्नेट का नट ज़्यादा टाइट ना किया हो, इनकी वजह से ये मैग्नेट लूज हो गई। और ये लूज चलाने की वजह से, ज़्यादा दिन चलाने की वजह से, कम से कम हो सकता है कुछ दिन चलाया हो इन्होंने, तो इनके वजह से ये चलते चलते ज़्यादा वाइब्रेट करने की वजह से यहाँ से क्रैंक की जो घाटें हैं वो टूट गई। और अब हमें करना क्या होगा, अब हमें यही करना होगा कि हम पूरे इंजन को खोल के ये क्रैंक बाहर निकालेंगे। चाहे तो हम क्रैंक चेंज करेंगे या कुछ और भी हमें करना होगा, क्योंकि इस तरीके से हम इसे छोड़ नहीं सकते। तो चलो हम क्रैंक को बाहर निकालते हैं। तो गाइस, कस्टमर का कहना है कि मैंने हाल ही फ़िलहाल में इस गाड़ी का क्रैंक बनवाया था, यानी कि पूरा इंजन का काम कराया था। तो मैं जहाँ तक देख पा रहा हूँ कि यहाँ से तो ये क्रैक हो गई, टूट गई। और मैंने जो क्रैंक इसका चेक किया तो क्रैंक यहाँ से पता चल रहा है मुझे कि क्रैंक तो बनवाया हुआ है, लेकिन इसका बेरिंग चेंज नहीं किया है। और मेरे ख्याल से इसका जो कनेक्टिन है, कनेक्टिन को चेंज किया गया है। जो कनेक्टिन हम देख पा रहे हैं कि इसमें एमबी का कनेक्टिन लगाया गया है, जो मुझे लगता है कि कनेक्टिन चेंज किया गया, क्योंकि कनेक्टिन में साउंड बिल्कुल भी नहीं है, कनेक्टिन प्ले भी नहीं है। तो दोस्तों फाइनली हम आ चुके हैं हफीज़ लेथ, यानी कि खैरात वाले के पास हम आ चुके हैं। और अब इसी के पास ही कोई इसका ऑप्शन होगा, चाहे तो इसे सही कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं, या फिर हमें दूसरा कोई क्रैंक लेना पड़ेगा, या तो नया लेना होगा या फिर पुराना लेना होगा। तो इनसे मैंने बात किया तो इसका कहना है कि हम आपको पुराना क्रैंक दे सकते हैं, हमारे पास उपलब्ध है, आपको दे सकते हैं। तो चलो, मुझे ये चीज़ें मिल गई, काफ़ी खुशी हुआ इनसे कि हमें पुराना क्रैंक मिल गया और इसको हम रिपेयर करके चला सकते हैं। ये है पुराना क्रैंक, इसका जो कनेक्टिन है वो सभी चीज़ें पहले से लगा हुआ था इनके पास, और ये क्रैंक पुराना है। और इसके कितने पैसे लेंगे ये तो अभी मैंने बात नहीं किया, लेकिन जहाँ तक है कि कुछ तो पैसे हमें देना पड़ेगा, क्योंकि अगर नया क्रैंक लेते हैं तो 3500-3000 लमसम में आती है, या हो सकता है 2500 तक में आती हो, लेकिन उससे कम से कम आधे पैसे तो हमें ज़रूर देने पड़ेंगे इस भाई साहब को, ठीक है। तो ये वीडियो है हमारे वर्कशॉप की और मैं इसे अब फिट करने वाला हूं। और ये क्रैंक जो है काफ़ी ठीक ठाक है, और यहाँ पे कोई भी कुछ गलत चीज़ें देखने को नहीं मिलता, यानी कि कोई भी फॉल्ट नहीं मिलता है इस क्रैंक में देखने को। इस तरह की क्रैंक मिल जाती हैं, क्योंकि ये जो है कि पुराने गाड़ी को अपने भंगार में से लेते हैं और उसे खोल कर मैकेनिक के ज़रिए से इसी तरीके से सेल करते हैं। ना कि ये किसी भाई का नहीं है, मतलब ये किसी इंजन का खोला हुआ है, जो कि इन्होंने ये इंजन को ख़रीदारी लेन देन की काम करते हैं। तो मैं अब इसे लगाने वाला हूँ, इसे लगाने के बाद मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। सो गाइज, मैंने फाइनली पूरे इंजन को खोला था और मैंने फिटिंग भी कर दिया, और मैंने इसका जो मैग्नेट है, मैग्नेट भी लगा दिया।
और यहाँ पे मैंने नया बोल्ट डाला, नया नट डाला और नए नट को पूरा कंप्लीट से टाइट किया। मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से इसको टाइट किया। गोटी हैंडल से मैंने मैग्नेट को पकड़ के टाइट किया, ना कि मैंने कोई जुगाड़ की मदद से। बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने इसको टाइट किया। यहाँ पे कोई भी हमें मिसिंग देखने को नहीं मिला, क्योंकि हो सकता है ये नट लूज रह गई हो, तो इन्हीं के वजह से ये प्रॉब्लम आ गई। ये हमें गलती कभी नहीं करना चाहिए, बहुत ही सावधानी के साथ ये काम करना चाहिए। तो अब दोस्तों देख सकते हैं कि इंजन के साउंड, मैंने बाइक को स्टार्ट किया। अब यहाँ पे इंजन के साउंड को सुन के बता सकते हैं कि इंजन में कितनी बदलाव आई है पहले से। तो अब क्रैंक का बिल्कुल भी साउंड नहीं रहा। क्रैंक तो पहले वैसे भी साउंड नहीं था, ये सिर्फ मैग्नेट की वजह से साउंड कर रहा था। तो दोस्तों देखा आपने कि आवाज़ में कितनी बदलाव आई। अगर आपको पता नहीं चला, आवाज़ में कुछ भी अंतर नहीं पड़ा, तो आप शुरू में भी वीडियो देख लीजिए, जहाँ पे मैंने शुरू में इंजन का आवाज़ सुनाया और लास्ट में भी सुनकर देख लीजिए। दोनों का आवाज़ सुनकर देख लीजिए कि अंतर पड़ा या नहीं पड़ा। जो भी फॉल्ट थी आपने पूरी तरीके से देख चुके होंगे। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।